थैंक यू सर इतना जल्दी ऑर्डर लाने के लिए। डिटेक्ट कर रहा है। हाँ ऑटोमेटिक वो कैमरा है, सेंसर वाला है ये। इसका प्राइस तो मेरे को पता नहीं, लेकिन ये बहुत महंगा आता है। भैया थैंक यू सो मच इतने जल्दी ऑर्डर डिलीवर करने के लिए। भैया आपके लिए एक छोटा सा गेम है, दिवाली स्पेशल गेम। आपको 0 से 5 के बीच में कोई भी एक नंबर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करिए भैया। आप 5 सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। और आपके फ़ोन में अभी बैटरी परसेंटेज कितना है, चेक करिए। बैटरी परसेंटेज हाँ कितना है? 21। एक सेकंड चेक कर सकते हैं? करेक्ट, आपके फ़ोन में 21% है। सो 1 सेकंड। हे सिरी 5 टाइम्स 21। The answer is 105. 105 आ रहा है भैया। तो हम आपको 105 रुपीज़ एक बोनस गिफ्ट हमारे तरफ। नहीं ये जस्ट एक छोटा सा अप्रिसिएशन आपके हार्डवर्क का। 105 आया था, हम 150 डाल दे रहे, ठीक है। और एक और छोटा सा ये मिठाई का डब्बा। हैप्पी दिवाली भैया।